अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हो? अल्लाह करे आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। ये आप देख सकते हो बहुत बारिश गिर रहा है आज हमारे इधर, और मैं और मेरी छोटी लड़की बालकनी से देख रही है बारिश। और मेरे लड़का का स्कूल छुट्टी होने वाले हैं, तो गाड़ी से आएगा तो मैं बालकनी से देख रही हूँ। और छाता लेकर जाना पड़ेगा नीचे। आप देख सकते हो पानी नीचे पूरा जम गया है, ये देखो, देख सकते हो। और हमारे बालकनी के अंदर भी आया पूरा, मतलब बहुत बारिश गिर रही है, आप देख सकते हो। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।